सुप्रभात विद्यार्थियों। आज हम कविता वह चिड़िया जो का पठन करेंगे। तो बच्चों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगी कि इस कविता के कवि केदारनाथ अग्रवाल जी हैं। प्रस्तुत कविता में वह जो चिड़िया के माध्यम से कवि केदारनाथ अग्रवाल जी ने एक छोटी नीले पंखों वाली चिड़िया की भावनाओं का वर्णन किया है। तो चलिए बच्चों, शुरू करते हैं। वह चिड़िया जो चोंच मारकर दूध भरे जुंडी के दाने रुचि से रस से खा लेती है, वह छोटी संतोषी चिड़िया। नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। तो बच्चों, ये जो पंक्तियां हैं, इन पंक्तियों में देखिए चिड़िया क्या कह रही है। प्रस्तुत पंक्तियों में चिड़िया कह रही है कि मैं नीले पंखों वाली चिड़िया हूँ, जिसे जुंडी अर्थात ज्वार की अधपकी रसीली बालियों से दाने खाना बहुत पसंद है। आप जानते हैं बच्चों, ज्वार या गेहूं की जो अधपकी होती हैं, वो बालियां होती हैं, उसमें जब चिड़िया अपनी चोंच मारकर जब वो चोंच मारती है तो उससे एक रसीला पदार्थ, दूध जैसा पदार्थ निकलता है और उस ऐसे दाने को खाने में चिड़िया को बहुत मजा आता है। तो इसी प्रकार जो ये चिड़िया है, इसको भी जुंडी, जिसे चुंडी अर्थात ज्वार के अधपकी रसीली बालियों से दाने खाना बहुत पसंद है। मैं उन दानों को बड़े चाव से खाती हूँ। मुझे इन्हें खाने से बहुत स्वाद मिलता है। ठीक है, वो कह रही है कि मुझे इन दानों को खाने से बहुत स्वाद मिलता है। मैं नीले पंखों वाली अपने इस भोजन से संतुष्ट हूँ। तो इसमें देखिए क्या इसमें हमें क्या शिक्षा मिलती है कि जिस प्रकार ये जो चिड़िया है, ये एक देखिए वो जो अधपकी रसीली बालियां होती हैं, तो उनको खाने से वो कितना संतुष्ट महसूस कर रही है। तो इस प्रकार हमें भी कैसी भी परिस्थिति हो, कैसा भी हमें भोजन कैसा मिलता है, तो हमें भी संतुष्ट रहना चाहिए, रहने का भाव हमें आना चाहिए। ठीक है, तो ये आगे कह रही है कि मुझे अन्न यानी अनाज से बहुत प्रेम है। ठीक है बच्चों, तो चलिए इसका दूसरा पहरा पढ़ते हैं। वह चिड़िया जो कंठ खोलकर बूढ़े वन बाबा की खातिर रस उड़ेल कर गा लेती है, वह छोटी मुंहबोली चिड़िया। नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है। तो बच्चों, ये देखिए दूसरे पहरे में चिड़िया कह रही है कि मैं बूढ़े वन बाबा अर्थात जंगल के लिए, यहाँ पर क्या कहा गया है, बूढ़े वन बाबा यानी जंगल के लिए मुक्त कंठ से मधुर गीत गाती हूँ। मुक्त यानी बिल्कुल खुले, कंठ यानी गले से, मधुर यानी मीठा गीत गाती हूँ। ठीक है, जंगल के लिए मुक्त कंठ से मधुर गीत गाती हूँ। मैं उस बूढ़े बाबा की मुंहबोली बेटी के समान नीले पंखों वाली चिड़िया हूँ। मैं उस बूढ़े यानी जंगल, क्योंकि चिड़िया को जो जंगल का जो वातावरण होता है शांत, जैसे इस लास्ट लाइन में, आखिरी लाइन में लिखा है विजन मीन्स होता है सुनसान जगह। तो वो उस चिड़िया को ऐसा सुनसान जगह बहुत पसंद आता है। तो वो कह रही हैं कि उस बूढ़े बाबा की मुंहबोली बेटी के समान नीले पंखों वाली मैं चिड़िया हूँ और मुझे जंगल से बहुत प्यार है। ठीक है, तो चलिए अब हम इसका तीसरा पहरा पढ़ते हैं और उसको समझते हैं। वह चिड़िया जो चोंच मारकर चढ़ी नदी का दिल टटोलकर जल का मोती ले जाती है, वह छोटी गर्वीली चिड़िया। नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। तो देखिए इसी प्रकार इस तीसरे पहरे में भी देखिए चिड़िया कह रही है कि वह पानी से भरपूर नदी का जल ऐसे ही नहीं पीती। यानी नदी आपको पता है कि पानी से भरपूर रहती है ना।
तो इसी प्रकार की पानी से भरपूर नदी का जल वो ऐसे ही नहीं पीती, बल्कि नदी के हृदय में दिल, नदी के हृदय की बात को जानकर अपनी चोंच से पानी की बूंद रूपी मोती लेती है। ठीक है, जैसे पानी की जो बूंद होती है वो कैसी लगती है, बिल्कुल मोती जैसी। तो इसी प्रकार वो यहाँ पे कह रही हैं कि वह नदी के हृदय की बात को जानकर अपनी चोंच से पानी की बूंद रूपी मोती लेती हैं। वह स्वाभिमानी चिड़िया है। ठीक है, स्वाभिमानी मीन्स उसके अंदर बहुत स्वाभिमान है। क्यों है स्वाभिमान? जो बिना नदी की आज्ञा के एक बूंद पानी भी नहीं लेती है। वो बिना आज्ञा के, किसकी? नदी के, क्योंकि वो नदी में पानी बह रहा है, तो बिना नदी की आज्ञा के एक बूंद भी पानी नहीं लेती है। और उस चिड़िया को नदी से बहुत प्यार है। तो बच्चों, इसी प्रकार मैं आशा करती हूँ कि आपको यह कविता समझ में आई होगी और आप इस कविता को इसी प्रकार दोहराएंगे और याद करेंगे और समझेंगे। ठीक है, धन्यवाद।